इस चिकन माँ को देखिए कैसे अपने बच्चों की जान बचाने के लिए चिड़ियों के राजा यानी ईगल से भिड़ जाती है और एक समय के लिए ईगल भी शॉक्ड हो जाता है माँ के इस विकराल रूप को देखकर। वहीं दूसरी तरफ इस वीडियो को देखिए कैसे एक बर्ड माँ अपने ही बच्चों में से एक कमजोर बच्चे की जान ले रही है ताकि लिमिटेड रिसोर्स का सही उपयोग उनके हेल्दी बच्चे कर पाए और सरवाइव कर सके। ये दोनों विजुअल्स नेचर की दोनों चेहरों को दिखाती है, एक तरफ जहाँ त्याग और ममता, वहीं दूसरी तरफ नेचर की क्रूरता। आपको क्या लगता है, यह नेचर की क्रूरता है या समझदारी भरा डिसीजन? प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में बताते जाइएगा और इसी तरीके के इंफॉर्मेटिव कंटेंट वीडियो के लिए लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब भी करते जाइएगा।